अरे है नैनन को 200 प्यार की उम्र ना होती, और बिन लैला के मजनू की अब गुजर ना होती। आइए बदलते जमाने की ओर ये दो शब्द बारामासी के आप लोगों के कहने पर पेश किए जा रहे हैं। अरे है नैनन को 200 प्यार की उम्र नहीं होती, अरे बिन लैला के मजनू की अब गुजर नहीं होती। कमलेश बाबू फोन हाथन में ले डोले रे, फोन हाथन में ले डोले, जान कब आ जावे फोन तबई हम आए लो बोले। देखा होगा जमाना हमारा कहां से कहां चला गया है। याद में खाना नहीं खाते, याद में खाना नहीं खाते, जब आई जावे फोन के थरिया छोड़ के भग जाते। गलन में चक्कर काटते हैं रे, गलन में चक्कर काटते हैं, और मम्मी पापा भाई बंधु अब सबरे डांटते हैं। जो कवि ने लिख के दिया है वही मैं गा रहा हूं, मैं किसी की हंसी और मजाक नहीं उड़ा रहा हूं। याद में खाना नहीं खाते, जब आई जावे फोन के थरिया छोड़ी के भग जाते। कौन? आशिक गलन में चक्कर काटते हैं रे, गलन में चक्कर काटते हैं, अरे मम्मी पापा भाई बंधु अब सबरे डांटते हैं। रविंद्र जी प्रेम में खूब होती हंसी, मैंने 4 लाइन गाई थी। प्रेम में खूब होती हंसी, अरे कैसे गुजर होई भारत बिन रस्सी की फांसी। बात काऊ की न सुहावत है रे, बात काऊ की न सुहावत है, वो लड़की नीकी लगे याद में हर पल आवती है। प्रेम में खूब होती हंसी, अरे कैसे गुजर होई रविंद्र बिन रस्सी की फांसी।
बात काऊ की न सुहावत है। वो लड़की नी की लगे याद में मोई आवत है।